Ladies and gentlemen, the convocation procession with the dignitaries is entering the pandal. We request everyone to please rise. May we request all the audience to please rise in honor of the procession and to take the seats only after the dignitaries on the dais have been seated. The convocation procession has entered the pandal, requesting all the audience to please rise in the honor. It is a pleasure to introduce you to the band playing the procession music. We are fortunate to have with us the Army Pipe Band of the Mechanized Infantry Center from Ahmednagar leading the procession.
request the Army Pipe Band to play the national anthem. All the audience and the dignitaries may be requested to remain standing. May I request everyone to remain standing for the state song. Though it is the last part of my reporting, it is rather more significant. And it is that our university is going to confer the DSc degree and honoris causa honorary degree to the great person of our times. His work, his doings, and his services rendered for the people, particularly the underprivileged, and those conducted in safeguarding the environment and the nature, reminds me of what has been said of the saints and the sages in general, and the saints of Maharashtra in particular. The same is being true of him, and it's like this. Santo mein majdhar mein bhi kinara mil jata hai, andhero mein bhi ujala mil jata hai. गजब करिश्मा है इन संतों का, तूफान में भी सहारा मिल जाता है. मसलन संतों ने अपने निस्वार्थ और त्यागी भावनाओं से किए हुए काम, अपनी कड़ी साधना तपस्या और अनुभव से प्राप्त किए गए ज्ञान के प्रकाश में मानवता फूलती है फलती है एवं मानवीय मूल्यों का संरक्षण और संवर्धन किया करती है. इस श्रृंखला से जुड़े हुए एक आधुनिक महानुभव माननीय श्री सावजी ढोलकिया जी को हमारे विश्वविद्यालय ने आज डीएससी की उपाधि देकर सम्मानित किया है. मैं आप सब की ओर से उनको धन्यवाद देता हूं. उन्होंने ये स्वीकार किया और उनका हार्दिक अभिनंदन करता हूं. With this, I welcome all of you to for this convocation function and take your leave. Thank you very much. God bless. Jai Hind, Jai Maharashtra. Thank you, sir. It is a great honor for Prahlada Institute of Medical Sciences, deemed to be university, to bestow honoris causa award upon Honorable Sri Savji Dholakia, a renowned social reformer and a philanthropist and chairman Dholakia Foundation. I now invite Ms. Reshma Lengre to read the citation of honorary DSc degree to be awarded to Honorable Sri Savji Dholakia. Dhanyavad. Pravara Institute of Medical Sciences, Loni, Maharashtra, Sama Vishwavidyalaya, 18वां दीक्षांत समारोह. पद्मश्री उपाधि से सम्मानित श्री सावजी धनजी ढोलकिया जी का सम्मान पत्र. प्रवरा इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस लोनी को आपको भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास, सामाजिक और शैक्षिक प्रगति एवं पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में 4 दशकों से अधिक योगदान के लिए डीएससी मानद उपाधि प्रदान करते हुए अत्यंत हर्ष एवं सम्मान का अनुभव हो रहा है. 1962 में गुजरात के
के दुधाला गांव में एक प्रबुद्ध परिवार में आपका जन्म हुआ। 12 साल की उम्र में स्कूल की पढ़ाई छोड़ने के बाद आपने गांव भी छोड़ दिया और जेब में 12.5 रुपए और आंखों में 12.5 रुपए व्यवसाय का सपना लेकर राज्य परिवहन की बस से सूरत के लिए रवाना हो गए। श्रीमान, आप एक महान उद्योगपति होने के साथ ऐसे व्यक्ति हैं जिनके पास लाखों दिलों को जीतने की क्षमता है। आपने जिन क्षेत्रों में काम किया है उनमें आपकी विनम्रता, सादगी, दया, पवित्रता और करुणा स्पष्ट रूप से झलकती है। आपके यह गुण आपके संपर्क में आने वाले प्रत्येक व्यक्ति के दिल में जगह बना लेते हैं। श्रीमान, हीरा नगरी सूरत में आप एक ऐसे पारस पत्थर यो प्रकाश स्तंभ के रूप में जाने जाते हैं जिनके सामाजिक व्यापार मॉडल ने हजारों परिवारों के कार्य किया है। साथ ही साथ आपने हीरा निर्यात के माध्यम से राष्ट्र को बहुमूल्य विदेशी मुद्रा आयोजित करवाई है। आपकी सद्भावना, ईमानदारी और दृढ़ संकल्प अतुलनीय है। आपके सपने सिर्फ आपके अपने नहीं हैं, बल्कि उन हजारों परिवारों के भी हैं जो आपके प्रतिष्ठित समूह हरि कृष्ण ग्रुप के साथ काम करते हैं। श्रीमान, आपका उद्देश्य हमेशा लाखों लोगों के जीवन में बदलाव लाने और समाज को कुछ रहा है। दुनिया आपकी परोपकारी, उद्योग सम्राट या हीरा व्यवसाय जानती है, लेकिन आपके महान व्यक्तित्व और सामाजिक उत्थान के प्रति आपका समर्पण अद्वितीय है। ग्रामीण और शहरी विकास में आपके योगदान से न केवल सामाजिक बल्कि आर्थिक, सांस्कृतिक, आध्यात्मिक और शैक्षिक सुधारों को भी बढ़ावा मिला है। श्रीमान, आपके नाम से चल रहे निष्ठा बोनस कार्यक्रम के तहत हर साल आपने 9000 कर्मचारियों को पुरस्कृत करने का रिकॉर्ड भी किया है, जिसमें 500 कारें, 570 कृष्णा डायमंड ज्वेलरी सेट्स, 280 2 BHK फ्लैट्स यो फिक्स डिपॉजिट के रूप में धनराशि शामिल है। आपकी उदारता से लाखों लोग परिचित है। आपके मानवीय नेतृत्व गुणों का उदाहरण आपके कार्य है जो शब्दों से अधिक बोलते हैं। आप निराश्रित, बेरोजगार, गंभीर बीमारियों से पीड़ित और परिवार द्वारा त्यागे गए लोगों के लिए आशा की एक नई किरण है। श्रीमान, आपके सामाजिक कल्याण यो CSR गतिविधियों की यात्रा 1996 में हरि कृष्ण चैरिटेबल ट्रस्ट की स्थापना से शुरू हुई, जिसे आपने अपने 3 भाइयों घनश्याम जी, हिम्मत जी और तुलसी जी ढोलकिया के साथ मिलकर शुरू किया। 2014 में आपने ढोलकिया फाउंडेशन की स्थापना की, जो हरि कृष्ण एक्सपोर्ट्स प्राइवेट लिमिटेड की सहायक शाखा है। इस फाउंडेशन का उद्देश्य समाज की सहायता करना और पर्यावरण की रक्षा के लिए कार्य करना रहा है। श्रीमान, आपके सक्षम मार्गदर्शन, समर्पण और निस्वार्थ प्रतिबद्धता के कारण ढोलकिया फाउंडेशन स्वच्छ भारत और ग्रीन गुजरात मिशन को साकार करने में प्रमुख योगदानकर्ता बन गया है। फाउंडेशन ने गुजरात में 25 लाख से अधिक पेड़ लगाए हैं और मिशन 100 सरोवर पहल के तहत 111 सरोवर का निर्माण भी किया है। 300 से भी ज्यादा गांवों के 2 लाख से अधिक किसानों को लाभ हुआ है। यह पहल जलवायु परिवर्तन से निपटने और जैव विविधता के संरक्षण का एक प्रमुख उदाहरण बना है। श्रीमान, आपने हरि कृष्ण ग्रुप के तहत अपने कर्मचारियों के बच्चों और अन्य जरूरतमंद ग्रामीण या आदिवासी बच्चों की शिक्षा में भी योगदान दिया है। आपने ट्यूशन फीस सहायता, गुणवत्ता छात्रवृत्ति, स्कूल ड्रेस, शैक्षिक किट और पुस्तकालयों में पुस्तक वितरण के माध्यम से शैक्षिक विकास को बढ़ावा दिया है। इसके अतिरिक्त आपके नेतृत्व में विभिन्न स्वास्थ्य, खेल, मनोरंजन और धार्मिक कार्यक्रमों का भी आयोजन किया जाता है, जिससे आपके कर्मचारियों
और उनके परिवारों को लाभ मिल रहा है। आपने अपने कर्मचारियों, उनके परिवारों और आसपास के वंचित लोगों को खुशहाल, स्वस्थ, सुरक्षित और संरक्षित जीवन प्रदान करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी है। आपने चिकित्सा, स्वास्थ्य जांच, रक्तदान, योग शिविरों का आयोजन करना, मेडिक्लेम, दुर्घटना और मृत्यु बीमारी पॉलिसी लागू करने, नशा मुक्ति केंद्रों की शुरुआत, एचआईवी तथा एड्स और थैलेसीमिया पर स्वास्थ्य शिक्षा अभियान चलाने और खेल एवं मनोरंजन सुविधाओं का आयोजन करने जैसी विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं की शुरुआत की है। सभी कर्मचारियों, उनके माता पिता और ससुराल वालों के लिए तीर्थ यात्राएं और कर्मचारियों के बच्चों के लिए सामुदायिक विवाह समारोह भी आयोजित किए हैं। श्रीमान, आप रोजगार पर कौशल विकास प्रशिक्षण कार्यक्रम, महिला सशक्तिकरण और सरकारी अधिकारियों के प्रशिक्षण जैसी गतिविधियों के माध्यम से समाज के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों को साकार करने में आपका विशेष योगदान रहा है। ढोलकिया फाउंडेशन द्वारा पर्यावरण, सामाजिक और शासन के प्रति आपकी अटूट प्रतिबद्धता यह दर्शाती है कि व्यवसाय के साथ साथ सामाजिक जिम्मेदारी और स्थिरता को प्राथमिकता देकर राष्ट्र निर्माण में योगदान दे सकते हैं। श्रीमान, आपकी निस्वार्थ सेवाओं के लिए भारत सरकार ने आपको प्रतिष्ठित नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से सम्मानित किया है। साथ ही साथ देश विदेश की कई संस्थाओं ने आपको अनेक पुरस्कारों से सम्मानित किया है। एक प्रेरक वक्ता के रूप में आपने अपने जीवन में सफलता के 5 सिद्धांतों, जैसे कि मैं सर्वश्रेष्ठ हूं, मैं यह कर सकता हूं, ईश्वर हमेशा मेरे साथ है, मैं विजेता हूं, आज का दिन मेरे लिए नया दिन है, इससे लाखों युवाओं को प्रेरित किया है। श्रीमान, आप जैसे अद्वितीय व्यक्तित्व में उद्यमिता, सामाजिक सुधार और मानवता के प्रति समर्पण भाव का अद्भुत मेल देखने को मिलता है। हम प्रवरा इंस्टीट्यूट ऑफ और अकादमी परिषद के सदस्य भारतीय अर्थव्यवस्था, शिक्षा, सामाजिक और पर्यावरणीय विकास में आपके 4 दशकों के उत्कृष्ट और अग्रणी योगदान को मान्यता देते हुए आपको डॉक्टर ऑफ साइंस की उपाधि प्रदान कर गर्व महसूस करते हैं। थैंक यू मैम। आई रिक्वेस्ट ऑनरेबल चांसलर सर टू कॉन्फर ऑनररी डीएससी डिग्री अपॉन ऑनरेबल श्री सावजी ढोलकिया सर। Of Academic Council, Executive Council, and by the virtue of the authority vested in me as the Chancellor, I confirm the Doctor of Science DSc degree honoris causa on Sri Sauji Dholkia, and as a token of his conferment, grant him the right to use the ceremonial robe of the degree. Thank you, sir. May I now request Honorable Governor, sir, to present the citation and award DSc degree to Honorable Sri Savji Dholakia. Thank you, sir. Thank you, dignitaries. With the permission of Honorable Chancellor, sir, may I now invite Honorable Sri Savji Dholakia, DSc degree awardee, to address the gathering.
इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस 18वां कन्वोकेशन प्रोग्राम में खास पधारे हुए गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र सीपी राधाकृष्णन एवं मिनिस्टर राधाकृष्णन विखे पाटिल सर और ये पटनागण के चांसलर राजेंद्र विखे पाटिल, मैं आप सबको प्रणाम करते हुए वंदन करते हुए अपने आप को इसलिए धन्यता अनुभव करता हूँ कि 18वां कन्वोकेशन में मेरे को भी एक डिग्री आप लोगों ने दी है, मेरे पे ये ऋण बढ़ाया है। ये मैं ऋण कैसे सुकाऊंगा ये तो पता नहीं है, लेकिन कोशिश करूंगा कि आपको आपने जो सम्मान दिया है, जो भावना से दिया है, वो वेस्ट नहीं जाने दूंगा। क्योंकि ये मैडम ने बताया मेरा 5 सूत्र है, राकेश सर ने बताया था कि आप जरूर ये 5 सूत्र बताना, समय बहुत शॉर्ट है। गवर्नर सर जैसे मुरब्बी बैठे हुए हैं, मेरे लिए प्रेशर बढ़ता जा रहा है, लेकिन मेरे को बताना बहुत जरूरी है। आज बच्चे जो डिग्री लेके जा रहे हैं, बच्चे मेरे भाइयों, आपने तो डिग्री आज हासिल कर ली है, आज लेने वाले हैं। ये डिग्री के लिए मेरे को 60 साल लगा है, अभी तक 60 साल हुआ मेरा, 62 साल, 50 साल मेहनत के बाद ये डिग्री मिली है और आपको 25 साल में मिल गई है। अभी ये सम्मान पाने के लिए आपको 60 साल लगेगा, ये याद रखना, ये बहुत बड़ा दिन है आपके लिए। मैंने तो ये सपना नहीं देखा था, क्योंकि मैंने पढ़ाई लिख किया नहीं था, 12वीं एज के 12 रुपया लेके मैं सूरत आया था, 12 साल की उम्र थी, 12 रुपया जेब में था और आज 12,000 करोड़ का एक्सपोर्ट है। तो मेरा, आप समझ सकते हैं, मैं पढ़ा नहीं था, लेकिन एक सपना था कि अभी मेरे को तो डिग्री नहीं मिल सकती, मेरे को डॉक्टरेट नहीं मिल सकती, तो मैं 10 चुक गया हूं। लेकिन मेरा सूत्र है आपका ये पटांगण इतना, विठल राव के बाबा साहेब ने क्या इन्वेस्टमेंट किया है, मेरी हृदय की भावना इधर तक पहुंची और राजेंद्र सर ने ये डिग्री का सोचा, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। लेकिन इसलिए मेरा मनोबल मजबूत होता है, मैं हर बार बोलता हूं ये 5 सूत्र के आधार पर मैंने पूरी फैक्ट्री को सेट किया है। 12,000 रुपया का सैलरी था एक दिन पे 15 साल पहले, आज 1,12,000 सैलरी है, सेम कॉस्ट में सेम प्राइस में, एक भी रुपया बढ़ाया नहीं। ले एक 5 सूत्र के आधार पे मैंने लोगों को जॉब बढ़ाया है, लोगों को मोटिवेट किया है, लोगों की सैलरी बढ़ाई है, लोगों की स्किल बढ़ाई है, मैनेजमेंट बढ़ाया, टाइम मैनेजमेंट किया, ये सब कुछ इसमें किया। मैं आपको ये 5 सूत्र देके जाऊंगा, इसके लिए मेरे को घंटा लगता है, लेकिन मैं 10 मिनट में पूरा करूंगा। और मैं वचन देता हूं ये 5 सूत्र डिटेल में पढ़ाने के लिए मैं आपकी यूनिवर्सिटी में जब भी बुलाएंगे आज ही बनाऊंगा, क्योंकि ये मैंने जो, मैं ज्यादा पढ़ा नहीं था, लेकिन मैंने ये लाइफ की यूनिवर्सिटी में 50 साल से पढ़ता हूं। मैं हार्डली बोलता हूं, मैं बहुत स्मार्टली नहीं बोलता हूं, जो भी बोलता हूं हार्डली बोलता हूं, जो भी बोलता हूं दिल से बोलता हूं, और मैंने जो किया वही बोलता हूं। इसलिए मेरे को प्रेजेंटेशन की कभी जरूरत नहीं पड़ी है, क्योंकि मेरा इंटेंशन क्लियर है, मेरा भाव क्लियर है। मैं मेरे परिवार को जैसा बताता हूं वैसा ही आपको बताऊंगा, बहुत शॉर्ट में बताऊंगा, लेकिन आपको जीवन में बहुत काम लगेगा ये। हर रोज हर सुबह आप बोलने का, आप भी कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी पा सकते हैं, आपके पास भगवान ने अनकंडीशनल अनलिमिटेड शक्ति दी है। आप ऐसी यूनिवर्सिटी में पढ़े हैं, आप यंग हैं, आज टेक्नोलॉजी का जमाना है, आप बहुत अच्छी परिस्थिति में है, जो आज दुनिया में 1% लोग है इसमें आप आते हैं, आप कुछ भी पा सकते हैं। आप कभी सोचना नहीं कि मैं नहीं कर सकता, ये मेरा पहला सूत्र है, आई एम द बेस्ट, आपको बोलने का है मेरे पीछे, आई एम द बेस्ट, आप कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि हम बेस्ट आदमी है, बेस्ट स्टूडेंट है, बेस्ट बेटे हैं, बेस्ट नागरिक है, बेस्ट
शिक्षक है, बेस्ट माता पिता है, बेस्ट लीडर है, सबके लिए ये काम का सूत्र है, आई एम द बेस्ट। हमको बेस्ट के सिवा कुछ नहीं चाहिए, यही हमारा गोल होना चाहिए, यही हमारा सपना होना चाहिए। मैं इसलिए आपको ये आज बता रहा हूं कि मैं 100 से ज्यादा बार ये प्रोग्राम लिया, आई एम द बेस्ट। तो आज आपको आपकी यूनिवर्सिटी ने भी मेरे को सर्टिफिकेट दिया, आई एम द बेस्ट, क्योंकि आपने मेरे को डिग्री देके ये सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया, आई एम द बेस्ट। मैं आप भले कुछ कौन सी भी पढ़ाई की है, कितनी भी की है, कितना भी टकावारी आई है, लेकिन फिर भी आप कुछ भी कर सकते, नापास क्यों ना हुए तो भी कर सकते, हार भी गए तो भी कर सकते। अपने दिमाग में मेरा दूसरा सूत्र फिट करके रखना, दूसरा सूत्र है आई कैन डू इट, मैं कुछ भी कर सकता हूं, आई कैन, भले हार गए, निष्फल गए, किसी ने सपोर्ट दिया कि नहीं दिया, किसी ने विरोध किया कि नहीं किया, फिर भी कोई भी परिस्थिति में हिम्मत नहीं हारना, आई कैन डू इट, मैं कर सकता हूं। कोई एक आदमी, एक सौजी कर सकता है, अभण आदमी पद्मश्री पा सकता है, डॉक्टरेट पा सकता है, 15,000 करोड़ का एक्सपोर्ट कर सकता है, तो आप भी कर सकते हैं, आई कैन डू इट। कभी निराशा नहीं होना कभी, और परमानेंट अपने दिल में रखना, आई कैन डू इट, आई एम द बेस्ट। और तीसरा सूत्र है गॉड इज ऑलवेज विथ मी, भगवान हमेशा अच्छे आदमी के साथ है, सच्चे आदमी के साथ है, ऑनेस्टा के साथ, खेल दिली के साथ, श्रद्धा के साथ, जो मैंने किया है वो मैं बता रहा हूं, गॉड इज ऑलवेज विथ मी, भगवान हमेशा अपने साथ रहता है, लेकिन हमारा लक्षण, हमारी साल, हमारी सोच, हमारा बर्ताव, हमारा व्यवहार भगवान साथ में है, ऐसा होना चाहिए। ये वेम के साथ रहो, ये जज्बे के साथ रहो, गॉड हमेशा साथ में रहता है। मैंने काफी बार काफी प्रॉब्लम आया है, ऐसा नहीं है अभी तक मैंने 12 रुपये से 12,000 करोड़ तक पहुंचा तो प्रॉब्लम नहीं आया, ऐसा नहीं था। मैंने पहला सरोवर बनाया था, एक सरोवर बनाया था, तभी मैंने नरेंद्र भाई को वचन दिया था कि मैं मेरी फैक्ट्री का ओपनिंग किया, जो एक सरोवर राष्ट्र को मैं आभार के रूप में दूंगा, और 4 महीने में दूसरा उसने मेरा सरोवर का भी ओपनिंग कर दिया, जैसा आपने देखा। तो मैंने 100 सरोवर का संकल्प ले लिया, आई कैन डू इट, 100 सरोवर का संकल्प ले लिया। नरेंद्र भाई ने मेरा सरोवर का ओपनिंग किया, मेरा 80% प्रॉब्लम सोल्व हो गया। ये आदमी के पास विजन है, ये इसके पास दृष्टि है, जैसे आपके राजेंद्र सर के पास दृष्टि है, मेरे जैसे एक अनपढ़ आदमी को डिग्री देके आपने कमाल किया है, लाइफ मेरी पानी पे सोशल पे लगा दिए, जो करने का था इसके ऊपर सिंबल लगा दिया। वैसे नरेंद्र भाई ने जब भी मैंने एक सरोवर का ओपनिंग किया, 100 का संकल्प किया, 75 सरोवर बना के मैं उसके पास गया और बोला आप स्टडी करो, हमने बहुत कम खर्चे में बहुत ज्यादा काम किया है, आपका मोटिवेशन से हमने 75 सरोवर बनाया। तो 75वां अमृत महोत्सव चल रहा था, वो तो खड़े हो गए और बोले तो ये अमृत महोत्सव में ले लो। मैं ये मैं नहीं जानता, लेकिन आपको ऐसा बता रहा हूं कि आप जल्दी उसका स्टडी कराओ, हम भारत का भविष्य बदल सकते हैं, पानी का आने वाला समय में हम लीडर, वर्ल्ड का लीडर बन सकते हैं, कम खर्चे में हम बहुत बड़ा काम कर सकते हैं। उसने स्टडी कराया बिना एप्लीकेशन, बिना कोई पूछे, 4 महीने के बाद पद्मश्री मेरे को डिक्लेयर किया। ये शक्ति है नरेंद्र भाई के पास, और ये शक्ति है काम की, भरोसा के साथ करो, गॉड इज ऑलवेज विथ मी, भगवान हमेशा अच्छे आदमी के साथ रहता है। नसीब के ऊपर बैठे मत रहो, हमारे पास शक्यता नहीं है इसके ऊपर बैठे मत रहो, कितनी बार हारो लेकिन गॉड इज ऑलवेज विथ मी, ऐसा समझकर आप जीवन चालू करेंगे, आप कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास डिग्री है, आप अच्छे वातावरण में। और चौथा है आई एम द विनर, मैं विन होने वाला हूं, कभी भी ऐसी नेगेटिविटी सोचने का नहीं, आई एम द विनर। कितनी बार हार जाए फिर भी कभी हार स्वीकार नहीं करना, हार जब तक हम स्वीकार नहीं करते तब तक हार हमारा कुछ बिगाड़ सकती नहीं है, ये मैंने प्रूव किया है। परमानंद आपको ये ध्येय में रखना, आई एम द विनर। और पांचवा सूत्र है कि टुडे इज माई न्यू डे, फॉरगेटिंग कल भूल हुई वो भूल जाओ, किसी ने बोला, टोका, मनाया, किसी ने सपोर्ट नहीं दिया, कुछ भी हुआ, फॉरगेटिंग
टुडे इज माय न्यू डे, आज मेरा नया जन्म है, आज से मैं क्या करने वाला हूँ, ये डिग्री लेके मैं क्या करने वाला हूँ, 50 साल की उम्र में मेरा कैसा नाम होगा, 60 साल की उम्र में मैं क्या होगा, 100 साल की उम्र में क्या होगा। जैसे अभी विठल राव आप देखते हैं, इसके टैचू लगा हुआ है, 200 साल के बाद उसने, आज हम लोग सब उसके नमस्कार करते, पूजा करते, यही काम याद करते है। दुनिया पैसा याद नहीं करती है, कितना भी मिलियनर चले गए कोई सातवें पे भी याद नहीं करती है, लेकिन जिसने ये देश के लिए, समाज के लिए, राष्ट्र के लिए कुछ देके गए, दुनिया उसको याद करती है। ये मेरा सपना है, ये 5 सूत्र है हमारी फैक्ट्री में, ये 5 सूत्र के आधार पे लोग अभी पूरी फैक्ट्री 1 लाख से ज्यादा सैलरी पर मंथ कमा रही है। जो हम गाड़ियां दे रहे हैं वो गाड़ियां तो खाली उसका बोनस है, जो बेस्ट परफॉर्मेंस देते हैं वो गाड़िया का है, हमारा कुछ नहीं है। उसने जो हमको रिटर्न दिया उसका रिटर्न में हम गाड़िया दे रहे हैं, सालों से आप सुन रहे हैं, वो कंपनी भी हम है, ये सेवा कर रहे हैं, ये सेवा भी बड़ा से बड़ा इन्वेस्टमेंट है जीवन का, पैसा इन्वेस्टमेंट नहीं है। मरने के बाद भी दुनिया याद करे, मेरा यही सपना बचा है कि 62 साल की उम्र है, 125 साल जीने का है, 40 साल काम करके, 400 साल का काम करके मरने का है, यही मेरा सपना है। पूरी दुनिया को बता रहा हूं, बताओ भगवान हमको रखेंगे कि इतना बड़ा अच्छा मजदूर, इतना बड़ा एम्प्लॉय कहां से भगवान को मिलेगा, किसी की उम्र लेके भी दे देगा। लेकिन घबराने का मत, बीच में मैं चला गया तो भगवान को वहां ज्यादा जरूरत होगी, मेरा प्रमोशन रेडी होगा, अच्छी जगह पे मेरा सीट होगा, क्योंकि ऐसा ही करके जाने का है, तब तक मरने का नहीं। यही सपने के साथ, यही गोल के साथ मैं जी रहा हूं और हमारे परिवार पूरा सपोर्ट कर रहे हैं। अभी तो कहां महाराष्ट्र भी सपोर्ट करने लगे, मोटिवेट करने लगे, गुजरात में किसी ने नहीं दिया, ये महाराष्ट्र ने डिग्री दिया, मैं महाराष्ट्र का और ये यूनिवर्सिटी का आभारी रहूंगा। इतने बड़े लेवल पे जो गवर्नर सर बैठे मेरे को ये बोलने का मौका दिया, इसके लिए भी आभारी हूं। और मैं हर साल, हर जब भी आप बुलाएंगे यूनिवर्सिटी में, आपका ऋण अदा करने के लिए आऊंगा। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच, आभार। थैंक यू सर फॉर योर काइंड वर्ड्स ऑफ विजडम एंड मोटिवेशन, इट इज इंडीड इंस्पायरिंग। Due to the time constraint, Honorable Shri Savji Dholakia sir shall be leaving the ceremony. We are indeed very thankful to you, sir. May I now request everyone in the audience to please rise. Due to time constraint, Honorable Shri Savji Dholakia sir shall be leaving the ceremony. We are very thankful to you, sir, for gracing this occasion. May I now request everyone to please rise.